सोचिए अगर आप किसी ट्रक के पीछे गाड़ी चला रहे हैं जो भारी भरकम लकड़ी के लट्ठे लेकर जा रहा है, क्या सच में वो लट्ठे उछलकर आपकी गाड़ी के शीशे को तोड़ सकते हैं? देखिए, हर एक लट्ठा हजारों किलो का होता है, यानी एक छोटी कार से भी भारी। और इन्हें जगह पर रोकने के लिए ड्राइवर इन्हें मोटी मोटी स्टील की जंजीरों से कसकर बांधते हैं, जिन पर हजारों किलो का दबाव होता है। अब मान लीजिए ट्रक किसी गड्ढे पर चढ़ भी जाए तो भी ये लट्ठे हिलते तक नहीं। हाँ, अगर जबरदस्त टक्कर हो तो ये बस ट्रक के अंदर ही आगे की तरफ खिसकते हैं। लेकिन अगर कोई लट्ठा सच में हवा में उड़ना हो तो सबसे पहले जंजीरें टूटनी चाहिए और ट्रक को तेज रफ्तार में बिल्कुल सही एंगल पर टकराना पड़ेगा। लेकिन तब भी ज्यादातर ताकत नीचे की तरफ लगेगी, न कि आपकी गाड़ी की ओर।